प्रिय विद्यार्थियों, हम पादप रोगों के बारे में पढ़ रहे हैं। इसी क्रम में हम एक नया पादप रोग येलो वैन मोज़ेक ओकरा और भिंडी लेकर आपके सामने प्रस्तुत हैं। येलो वैन मोज़ेक भिंडी, भिंडी जैसा कि आप जानते हैं कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जी के रूप में इसे खाया जाता है, और वायरस के इस रोग के कारण भिंडी की फसल बहुत ही बर्बाद हो जाती है और उसके कारण उसकी उपज में कमी हो जाती है। येलो वैन मोज़ेक भिंडी इज कॉज्ड बाय हिबिस्कस वायरस एंड इट कॉजेज ऑल येलोइंग इन द लीव्स ऑफ द प्लांट्स एंड ड्यू टू the chlorosis, the photosynthesis rate decreases and the fruits of Abelmoschus esculentus get reduced. So in coming slides we'll study the yellow vein mosaic of bindi, what are the causal organism, how it transmits the disease and what are the control measures by which we can control the disease. Bindi yellow vein mosaic virus is a viral disease caused by monopartite bagmovirus affecting bindi plants. It was first found in 1924 in Maharashtra, that is Bombay, and in India and in Sri Lanka. It is the major limitation of the production of bindi. Jaisa ki maine aapko bataya ki ye rog sabse pehle 1924 ke andar Bombay ke andar report kiya gaya tha, India ke andar, aur Sri Lanka ke andar bhi ye rog पाया गया था, और ये एक बेगमो वायरस के द्वारा, जो कि येलो वैन मोज़ेक वायरस, जो कि भिंडी के प्रोडक्शन को एक हद तक कम कर देता है। फर्स्टली रिपोर्टेड बाय उपल एट ऑल इन महाराष्ट्र। इट इज़ वेरी कॉमन वेयर ओकरा आर ग्रोन फेब्रुअरी मार्च, नो इन्फेक्शन, बट इन्फेक्शन इज ऑनली इन रेनी क्रॉप सीजन, विच इज the season of bindi to be sown, and losses by due to this disease is 50 to 100%. The disease is characterized by different degrees of chlorosis and yellowing of veins and wellates, as well as mosaic like alternating green and yellow patches, smaller leaves, fewer and smaller fruits, and stunted plant growth. इस रोग के कारण, जैसा कि आपको बताया गया है कि पत्तियों के अंदर जो है वेन क्लियरिंग हो जाती है, और वेन क्लियरिंग होने के कारण पत्ती के अंदर एक मोज़ेक प्रकार का सिम्टम डेवलप हो जाता है। पैथोजन जो कि भिंडी मोज़ेक हिबिस्कस वायरस और भिंडी मोज़ेक वायरस, जो कि वायरस एक अनरैंक्ड ग्रुप है जिसके अंदर रियल मोनो डीएनए वायरा, किंगडम इज सोकोवायरिड, फाइलम इज क्रेस्ना विरिकोटा, देन क्लास इज रिबेंसे वायरिसिटीज, ऑर्डर इज गेब्ला फ्यूरी वायरल्स, एंड फैमिली इज जेमिनी वायरिडी, एंड जीनस इज बैगमो वायरस। The species is Bindi yellow vein mosaic virus. This is the disease transmitted by a white fly called as Bemisia tabaci and leafhopper Ambrosia divastans. Weeds growing near the Bindi field are the reservoir for these all flies, that is Croton sparsiflora, Malvestrum dricuspidatum and Ageratum species. This is not a seed-borne disease, and it favors in warm, humid weather where insect population is more, than disease is transmitted at very at war level. It causes a disease in many plants. You can see here the normal leaf, that is you are seeing here, and the disease leaf where vein clearing is there, leaves becomes chlorotic and yellowish.
here we can see all the leaves has get reduced and they become the plant become stunted in growth. Here the normal leaves and the yellow vein mosaic bindi leaves. You can see here the comparison, how the green leaves and the leaves with the chlorotic patches and creates the these are the leaves infected with the yellow vein mosaic of bindi, and this is normal leaves are there, and this is the normal leaves which are showing here. So the leaf which shows the clear cut vein clearing, here we can see the these are the vein chlorotic leaves. The leaf shows the mosaic symptoms, and the vein has been cleared and leaves become yellowish. Normal leaves are green, but the leaves infected with the yellow vein mosaic of bindi becomes vein cleared. The growth of the leaves get reduced, photosynthesis get reduced, and the leaves shows here green versus yellow. The mosaic symptoms are there in the leaves. Here also the plants have been shown where even short we can see how the yellow vein mosaic of bindi affects the bindi plants. लक्षण जैसा कि हम जानते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया कि सबसे प्रोमिनेंट सिम्टम इसके जो है पत्तियों के अंदर आते हैं, ये लीव्स को अफेक्ट करते हैं. इनके अंदर वेन क्लियरिंग हो जाती है, वेन क्लोरोसिस हो जाता है, क्लियरिंग भी हो जाती है. वेन क्लियरिंग वेन जो है बिल्कुल एकदम क्लियर कट दिखती है, और उनके अंदर जो है क्लोरोसिस हो जाता है, क्लोरोफिल का उनमें लॉस हो जाता है, इसलिए वेन क्लोरोसिस भी कहते हैं. देन वेन एंड वेनलेट्स बिकम थिकनिंग. वेन और वेनलेट्स सिराएं और सीधी गायें जो है वो मोटी मोटी हो जाती है, लीव्स का येलोइंग हो जाता है और साइज के अंदर रिड्यूस हो जाती है, प्लांट की स्टंटिंग हो जाती है, प्लांट की ग्रोथ जो है वो स्टंट हो जाती है, प्लांट जो है छोटे छोटे हो जाते हैं, और फ्लावरिंग उसके अंदर कम होती है, लेस फ्लावरिंग, लेस स्मॉल येलो एंड डिफॉर्मेटेड फ्रूट्स. और जो फल बनते हैं उसके ऊपर या तो कम बनते हैं, बहुत ही छोटे बनते हैं और पीले बनते हैं, और साथ साथ में उनकी शेप में भी फर्क आ जाता है, डिफॉर्म हो जाते हैं फ्रूट्स. देन हाउ द डिजीज कैन बी कंट्रोल्ड, द नॉर्मल प्रैक्टिस इन द फील्ड, कि अगर हम रोग को रोकना चाहते हैं तो जो भी रोगग्रस्त पौधे हैं उनको उखाड़ करके बाहर फेंक देना चाहिए, उनको जला देना चाहिए. और अगर जैसा कि हम जानते हैं कि ये मक्खी के द्वारा एक पौधे से दूसरे पौधे में फैलता है, डेमेसिया टेबेकाई एक वाइट फ्लाई होती है, उसके द्वारा जो है रोग को एक जगह से दूसरी जगह फैलाया जाता है, तो वहाँ पर हम फोलिडोल या डेमिक्रेन प्लस नुआन 1 ml + 1 ml पर एट द रेट ऑफ 1 ml 3 liters ऑफ वाटर जो है इसका एक मिक्सर बना लेते हैं पानी के साथ में, और इसको जो है इन पौधों को छिड़का जाता है. डिजीज रेजिस्टेंट वेराइटीज प्रभानी, क्रांति, द बेस्ट सिलेक्शन दैट इज 10 आर्कनामिका, आर्कवय, पंजाब 7 हाइब्रिड 6, ये सारी रोगरोधी किस्में हैं, इनकी बुआई भी करते हैं. प्रभानी, क्रांति, अर्का अभय, वर्षा ऊपर एवं अर्कनामिका जो कि आपको पूर्व बताएगी, ये सारी जो है रोगरोधी किस्में हैं, इनकी बुआई से भी जो है येलो वेन मैजिक को भिंडी को रोका जा सकता है. मेंटेन प्रॉपर क्रॉप स्पेसिंग, क्रॉप्स के बीच में जो है प्लांट जो लगाए जाते हैं उनके बीच में स्पेसिंग जो है प्रॉपर रखी जाए, और मेज और मेरीगोल्ड को जो है वो बॉर्डर क्रॉप के रूप में ग्रो किया जाए ताकि जो है वो इंसेक्ट को ट्रैप कर सके, क्योंकि जो इंसेक्ट है वो बीमारी को एक जगह से दूसरी जगह फैलाता है, तो उस खेत के अंदर जहाँ पर भी भिंडी बोई गई है उसके बाउंड्री के ऊपर मक्का या मेरीगोल्ड के प्लांट्स को बोया जाए ताकि जो वो इंसेक्ट को अंदर आने से रोक सके. अवॉइड सोइंग ससेप्टिबल वेराइटीज, जो संवेदनशील जाते हैं उनको बोने से रोका जाए समर सीजन के अंदर, और ये
उस समय जहाँ पर वाइल्ड लाइफ की एक्टिविटी, या हम कह सकते हैं कि जब एम एस एड में गई कि एक्टिविटी जब से ज़्यादा हाई है, उस समय इस फसल को या जो उसकी संवेदनशील जातें हैं भिंडी की, उनको बोने से रोका जाए तो भी इस रोग को थोड़ा नियंत्रित किया जा सकता है। थैंक यू वेरी मच।